सोहना से है, जहां पर कैस्टल वायरल फैलने से लगातार राष्ट्रीय पक्षी मोर की मौत हो रही है। बताया जा रहा है कि पिछले 15 दिनों में करीब 21 मोरों की अब तक मौत हो चुकी है, जबकि 72 मोर इस वायरस की चपेट में हैं। इसकी सूचना मिलते ही जीव जंतु विभाग ने मोरों को देखभाल के लिए नेचर केयर में एक रेस्क्यू शेल्टर बनाया है, जहां सभी मोरों का इलाज किया जा रहा है। इस काम में लगे लोगों का ये भी कहना है कि जब तक सभी मोर बीमारी से ठीक नहीं हो जाते हैं, तब तक विभाग इन पर नजर बनाए रखेगा। जंगल से हमें तकरीबन 15 दिन से रिपोर्टें मिल रही थी कि मोर जो है काफ़ी प्रभावित हो रहे हैं। इनमें गर्दन जो पैरालिसिस और टांगों में पैरालिसिस के सिम्टम्स थे। न्यू कैसल डिजीज पॉजिटिव आया सैंपल, जो कि वायरल डिजीज है, और हम उसी के हिसाब से अपना ट्रीटमेंट कर रहे हैं। और इसमें समस्या ये है कि वाइल्ड लाइफ, जो वाइल्ड में जो एनिमल हैं, उनको पहले से वैक्सीनेट नहीं किया जा सकता, लेकिन जो हमारे पास हैं इनको सबको बचा लिया जाएगा। इनको सारे को इंजेक्शन देंगे, वैसा ही जैसा डॉक्टर साहब बता रहे हैं। तो सोहना में कैस्टल वायरल फैलने से लगातार राष्ट्रीय पक्षी मोर की मौतें हो रही हैं। आपको बता दें कि बताया ये भी जा रहा है कि पिछले 15 दिनों में करीब 21 मोरों की मौत हो चुकी है और 72 मोर इस वायरस की चपेट में है। इसकी सूचना मिलते ही जीव जंतु विभाग ने मोरों को देखभाल के लिए नेचर केयर में एक रेस्क्यू शेल्टर बनाया है, जहां सभी मोरों का इलाज किया जा रहा है। संवाददाता सतीश राघव है हमारे साथ सोहना से। सतीश, सबसे पहले ये बीमारी है क्या जो अचानक से आई है? क्या कुछ सिम्टम्स हैं? क्या बताया जा रहा है वन विभाग के कर्मचारियों की तरफ से? अगर देखो बात करें तो इसमें यहाँ पे अभी जो नेचर कैंप है, यहाँ पे 21 मोरों की मौत हुई है और करीब 72 मोर बीमार हुए हैं। तो ये इस तरीके की बीमारी मोरों के बीच में आई है। इसके लिए यहीं पे एक कैंप बनाया गया है ताकि मोरों का यहाँ पे इलाज किया जा सके, और बाकी जो मरे हुए मोर हैं उनका पोस्टमार्टम कराया गया है। तो सबसे बड़ी बात यही है कि जिस तरीके से काफी मोरों की यहाँ पे मौत हुई है, ये एक बड़ी बात है। और जितना अभी वन विभाग कहता है। सतीश, डॉक्टर क्या कह रहे हैं? लोगों को भी सतर्क रहने की जरूरत है क्या? इस तरह की बीमारी है कि मोरों के जरिए लोगों तक ना पहुंचे, इसके लिए क्या कुछ एहतियात बरते जा रहे हैं? जी बिल्कुल, जिस तरीका से यहाँ पे जो कैंप बनाया गया है और कैंप में यही सारे जो मोर लाए गए हैं और इनका इलाज जो यहाँ पे कराया जा रहा है, तो इसमें बिल्कुल जो डॉक्टर है उनका भी यही कहना कि इस तरीके की बीमारी है कि मोर जो है वो अचानक बीमार हो जाता है। बीमार होने के बाद जैसे पेड़ में बैठा है वहां से वो गिर जाता है, और गिरने के बाद उसके बाद उसे ये पता नहीं होता कि जिस तरीका से कि क्या बीमारी है, और उसके बाद मोर को वहां से उठा के लाया जाता है और फिर इसका इलाज किया जाता है। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका सतीश, जानकारी हम तक पहुंचाने के लिए। तो राष्ट्रीय पक्षी मोर कैस्टल वायरस बताया जा रहा है, उसकी चपेट में आ गया है। हालांकि विभाग की तरफ से जरूर अब अलर्ट इसको लेकर बढ़ता जा रहा है, वैक्सीनेट किया जा रहा है इन सभी को, लेकिन अभी भी ये कहा जा रहा है कि जो बाकी जगह पर हैं, जंगली जैसे मोर हैं, उनको थोड़ा सा भी कंट्रोल करना मुश्किल है, लेकिन जिनको अभी विभाग ने अपने अंडर रखा हुआ है उनको पूरी तरह से वैक्सीनेशन के जरिए ठीक करने की कोशिश की जा रही है।